1, 2, 3, 4. Hi friends, my name is Gunjan Ganeriwal. I am a phonics educator. तो आज मैं आप लोगों को phonics साउंड सिखाने वाली हूँ लेटर L की L G स्टार्ट लेटर L की साउंड आज मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ। बट फ्रेंड्स once again मेरा वीडियो को देखने के लिए आप लोग सबसे पहले सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए, उसके बगल में बेल बटन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आप लोगों को मेरी नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। मैं आगे फोनिक्स साउंड्स के साथ इंग्लिश स्पीकिंग कोर्सेज भी कराऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फोनिक्स लेटर एल की साउंड होती है या फिर अगर आप लोग को थोड़ा प्रॉब्लम है बोलने में तो आप लोग बोल सकते हो ल ल ल ल ल। ठीक है, दोनों ही करेक्ट है, पर इल एकदम एप्रोप्रिएट साउंड है। या फिर ल ल एज इन लैम, एज इन लैम, एज इन लॉलीपॉप, लैम, इल लॉलीपॉप, इल लॉयन, इल लैम, इल लॉलीपॉप, तो आई होप फ्रेंड्स आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोग को पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आप लोग फोनिक्स साउंड्स और आगे सीखते रहें और मैं आप लोग को इसी तरह से सिखाती रहूं। तो ओके फ्रेंड्स, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।